भाइयों पूरा ट्रक का माल खाली हो गया है, देख सकते हो पूरा रूम भर चुका है। और इसमें साउंड बॉक्स है, पैकिंग है सभी, और इधर हुड रखा है और सलेंसर भी आ गया और सभी ट्रैक्टर का हुड, साउंड बॉक्स है पूरा, पैनियर का भी साउंड बॉक्स आ गया है। कई यू पाइप आ चुका है, देख सकते हो पूरा लगभग 200 पीस आ गया है। इधर सभी यू पाइप रखा है, देख सकते हो ये